दोस्तों आई होप कि आप लोग बढ़िया होंगे और आप लोग स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जानने वाला कि एफएम व्हाट्सएप में आप लोग नोटिफिकेशन प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इससे होता क्या फ्रेंड कि कोई भी बंदा अगर आप लोग को मैसेज करता है या जो आप लोगों को कोई भी बंदा अगर मैसेज करते हैं तो मोबाइल में नोटिफिकेशन आपको दिखता नहीं है, और दिखता भी अगर नोटिफिकेशन है तो है जो टोन जो है नहीं बज पाता, जिसके कारण आप लोग ऑनलाइन भी रहते हैं लेकिन पता नहीं चलता कब जो है बंदा आपको मैसेज किया है। और आप जब व्हाट्सअप ओपन करते हैं तब आपको दिखता है कि हाँ कैसे मतलब कौन सा बंदा आपको मैसेज किया है। तो आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं और सीखने वाले फ्रेंड कि आप लोग कैसे जो नोटिफिकेशन साउंड को भी ठीक कर सकते हैं, और जो कोई भी बंदा आपको मैसेज करता है तो अपने फ़ोन के स्क्रीन पर भी आपको दिखेगा कि हाँ इस बंदे ने आपको मैसेज किया है। तो वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने व्हाट्सएप को ओपन कर देना है। ठीक है, चलिए मैं आपको व्हाट्सएप को ओपन कर देते हैं। आप लोग जैसे एफएम व्हाट्सएप को ओपन कर देंगे फ्रेंड, उसके बाद आपको मोबाइल में इंटरफेस शो करेंगे। ठीक है, तो आपको थ्री डॉट का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन मैं क्लिक कर देता हूँ। आप लोग जैसे ही थ्री डॉट का ऑप्शन में क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आपको करना क्या है यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन पर क्लिक कर देना। ठीक है, चलिए यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर जैसे आप सेटिंग में क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर प्रीवियस यहाँ पर तो बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, प्रीवियस अकाउंट, चार्ट, नोटिफिकेशन, हम लोग नोटिफिकेशन में क्लिक कर देना है। आप लोग जैसे नोटिफिकेशन में क्लिक कर देंगे यहाँ पर तो सब मेरा डिसेबल है। ठीक है, सब डिसेबल, तो आपको सबको इनेबल इसको करते चलना है। यहाँ पर इनेबल सबको कर देना है। यहाँ पर तो मैं सबको इनेबल करता हूँ। और आप लोग यहाँ पर रिंग टोन में अगर आप लोग का यहाँ पर क्लिक करने पर अगर आप लोग का इस पर सेलेक्ट है, नॉन पर सेलेक्ट है, तब हटा के जो है डिफ़ॉल्ट रिंग टोन पर क्लिक कर देना है और यहाँ सबको ओके कर देना है। फ्रेंड्स आपको यहाँ करना क्या है, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन टोन शो करे। ठीक है, अगर इस पर भी आपको क्लिक कर देना है, और क्लिक कर देने के बाद अगर आप लोग का जो है नॉन पर अगर क्लिक है पहले से है, ठीक है, अगर इस पर आप लोग क्लिक पहले से है तब हटा के जो है डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है। आप लोग को जो है इस पर क्लिक कर देना है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर ओके पर क्लिक करता हूँ और बैक आ जाता हूँ। सबको इनेबल कर देना है और आपको यहाँ से बैक आ जाना है और अपने फ़ोन का जो है सेटिंग को ओपन कर देना है। ठीक है, तो चलिए मैं आप सेटिंग को ओपन यहाँ पर कर देता हूँ। आप लोग जैसे आप मोबाइल के फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर देंगे उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करते चलना है। और यहाँ पर एप्लीकेशन एंड परमिशन यहाँ पर शो कर है, यहाँ पर लिखा है एप्लीकेशन एंड परमिशन। हो सकता है कि आपके फ़ोन में जो मैनेज ऐप्स या मोर ऐप्स या एप्लीकेशन या एप्स लिखा हो। ठीक है, आपने फ़ोन में अपना देख लीजिएगा कैसा सेटिंग लिखा है। ठीक है, तो मेरे फ़ोन में भी फ़िलहाल ऐसा ही मतलब शो कर रहा है, तो इसमें मैं क्लिक कर देता हूँ। इसमें मैं जैसे ही क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर ऐप मैनेजर दिख रहा है। ठीक है, आप हो सकता है आपको मैं एप्स लिखा हो या ऐप मैनेजर लिखा हो, तो आप लोग देख लीजिएगा क्या लिखा है। तो चलिए ऐप मैनेजर में मैं क्लिक कर देता हूँ। ऐप मैनेजर में हम जैसे ही क्लिक कर दिया, यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारा ऐप आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारा ऐप यहाँ पर आ गया है। तो हम लोग को क्या करना है, अपना व्हाट्सअप का जो है लगाना है क्या है। ठीक है, हम लोग को व्हाट्सअप का नोटिफिकेशन ठीक करने का है, तो हम लोग व्हाट्सअप ढूंढ लेंगे यहाँ पर किधर हम लोग का व्हाट्सअप है। तो देख सकते हैं यहाँ मेरे व्हाट्सअप जो है यहाँ पर मिल चुका है। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं मेरा एफएम व्हाट्सअप जो है यहाँ पर मिल चुका है। तो इसको क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पर परमिशन पर क्लिक कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर परमिशन भी दिया है, लेकिन परमिशन भी दिया है, ओपन बाय डिफ़ॉल्ट भी दिया है, नोटिफिकेशन भी दिया है, डाटा यूज भी दिया है, लेकिन हम लोग को परमिशन पर क्लिक नहीं करना है, यहाँ पर नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। तो नोटिफिकेशन पर आप लोग जैसे ही क्लिक कर देंगे ऊपर आपको दिखेगा अलाउ नोटिफिकेशन। ठीक है, अलाउ नोटिफिकेशन को आपको इनेबल कर देना है, यहाँ पर इनेबल कर देना है। और अगर दोस्तों आप लोग को लॉक स्क्रीन पर मतलब शो नहीं कर रहा है कौन बंदा आपको मैसेज करना है, तो इसको भी आपको इनेबल कर देना है और इसको भी आपको इनेबल कर देना है। ये दोनों जो है आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना जाना है, ये भी आपको इनेबल कर देना है। और आपको यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है ग्रुप नोटिफिकेशन, क्लिक कर देना है, ये सबको जो है इनेबल कर देना है। ठीक है, चलिए मैं ग्रुप नोटिफिकेशन चेक कर लेता हूँ। यहाँ पर मेरा सब इनेबल है, यहाँ पर मैं देख लेता हूँ कि मेरा भी सब इनेबल है। ऐसे ही सब चेक कर लेते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं मेरा जितना भी यहाँ पर है सब जो यहाँ पर इनेबल, देखते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन बंद है, इसको सब इनेबल कर देना है आप लोग को। इन सब को यहाँ पर देख लेना है, कोई आपका जो यहाँ पर फेलियर नोटिफिकेशन में क्लिक करके ये भी देख सकते हैं मेरा इनेबल कर दिया। तो एक एक करके सबको आपको चेक कर लेना है, जितना भी आपको नीचे दिख रहा है, आपका जितना भी दिख रहा है सबको जो है आपको इनेबल कर देना। चलिए मैं यहाँ पर कर लेता हूँ सब अपना इनेबल। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जितना भी है यहाँ पर सब मेरा इनेबल हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जितना भी है यहाँ पर सब मैंने इनेबल अपना कर लिया हूँ। तो आपको बैक आ जाना है और आपका जो नोटिफिकेशन जो है
ठीक हो गया होगा। तो ये होप कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर आप लोग नए नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटा को बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए फ्रेंड, ताकि आप लोग को ऐसे वीडियो देखने को मिल जाए। और हाँ फ्रेंड, अगर आप लोग का प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा फ्रेंड तो मेरा टेलीग्राम पर लिंक है, वीडियो पर आपको दिखता होगा, उस पर भी आप लोग मैसेज करेंगे तो उसका रिप्लाई में दे दूंगा कि प्रॉब्लम कैसे ठीक होगा। या जो आप लोग इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं, वहाँ से भी आप लोग को बता दूंगा कि कैसे जो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो आज के लिए फ्रेंड इतना ही, तब तक मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।